नमस्कार। आज 4 मई 2019 प्रातः का 6 होने वाले हैं और आप देखेंगे हमें सुबह 6 से 6:15 हिंदू एकता को बढ़ाने के लिए इस घंटी को 15 मिनट तक बजाते हैं। क्यों बजाएंगे? एक ऐलान है, घंटी बजा के कर रहे हैं। अपने घर के छत से ये बजाएंगे, दूर तक आवाज़ जाती है, लोग सुनते हैं। क्या कर रहा है ये व्यक्ति? घंटी बजा के ऐलान कर रहा है कि हम हिंदू हैं। नहीं ऐलान करेगा, लोगों को पता नहीं चलेगा। बात वो नहीं है। आप समझिए कि आपके क्रिश्चियनों में ऐलान है क्रिश्चियन होने का, संडे मास चर्च जाते हैं। मुसलमान में जो 5 बार नमाज है, 5 बार बहुत कम लोग पढ़ते हैं। कम से कम एक की कोशिश होती, नहीं तो हफ्ते में एक शुक्रवार को एक बार जाने की कोशिश होती। यानी रिलीजन में एक रूटीन होता है तो अच्छा मानते। लेकिन अगर वो मुसलमान हफ्ते में एक दिन अगर नमाज पढ़ने जाता है तो वो उसको पता है। चलिए 4 लोग और देखते हैं। लेकिन एक हिंदू इस घंटी को 6 से 6:15 रात को 9 से 9:15 बजाएगा तो ये ज्ञात हो जाएगा जो भी उसको आसपास सुन रहा है। तो हमारा ये नोशन कैंपेन 6915 6-9-15 सुबह 6 से 6:15 रात को 9 से 9:15 एक रूटीन को करना सिर्फ हमें ही हमारे हिंदू होने का ज्ञात नहीं दिलाता है, बल्कि जिन लोगों के भी कानों पे ये आवाज़ जा रही है वो स्वतः ही आपके इस रूटीन में शामिल हो जाते हैं। जैसे मंदिरों में आप घंटी सुनते हैं तो लगता तो आपको अच्छा है ना, तो इसी तरीके से हमारा ये रूटीन जो है वो हमारे समाज को ही कहीं ना कहीं स्टैब्लिश कर रहा है, बांध रहा है, एक सूत्र में ला रहा है। चलिए, बहुत सारी और बातें हैं वो हम करते रहते हैं, लेकिन आज का भी ये वीडियो प्रूफ जो है हमारे द्वारा आज 4 मई को सुबह 6 से 6:15 इस एक्टिविटी को किए जाने के साक्ष्य के तौर पे है। और जैसे ये घड़ी 6 बजेगी हमारा ये प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। कैंपेन 6915 6-9-15 सुबह 6 से 6:15 रात्रि को 9 से 9:15 हिंदू द्वारा जहां हैं अभी तो अपने घर पे, घर के बाहर हैं, घंटी का 15 मिनट बजाया जाना क्या दिखाएगा? हमारी प्रेजेंस, हमारी एकता। उस एकता का क्या करेंगे? साथ आएंगे, बनाएंगे अपने को, अपने समाज को और अपने राष्ट्र को बेहतर। हमारी बातों सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद।